Hello everyone, how are you doing today? Once again we are back. We're at your own learning platform. Learn forward with your Pitara book English. So, today we have chapter number 9. Sounds of vowel O. हम कौन सा vowel करेंगे आज? O. So, चलिए let's repeat. मैम एक बार repeat करें. How many vowels we have? We have 5 vowels. Very good. Name them. Ma'am will write on the board. आप लोग बोलिए, मैं लिखूंगी, ठीक है? Start. Very good. A. Very good. E. Very good. I. Very good. O. Last. Very good. U. Very good. So these are 5 vowels. How many vowels we have? We have 5 vowels. How many vowels we have? 5. आज हम कौन सा पढ़ने वाले हैं? फोर्थ कौन सा है हमारा? ओ. आज हम कौन सा पढ़ने वाले हैं? ओ कौन सा है हमारा? फोर्थ. वेरी गुड. एंड व्हाट इज द साउंड ऑफ ओ की साउंड क्या रहती है? ओ की साउंड क्या रहती है? ओ. तो आप हम जो भी वर्ड बोलेंगे उसमें जहां भी ओ आएगा तो उसकी साउंड रहेगी ओ. लेट्स स्टार्ट. चलिए, पेज नंबर 1414, चैप्टर नंबर 9, साउंड्स ऑफ वॉवल ओ. Look and read. A book, book. A soap, soap. A cook, cook, cook. A hook, hook. A bone, bone. A note, note. A rope, rope. A rose, rose. Let's read. Look, look. Good, G double O D, good. Wood, wood. Wool, WOOL, wool. Hood, HOOD, hood. Cock, COCK, cock. Lock, LOCK, lock. Rock, ROCK, rock. Shop, SHOP, shop. Clock, CLOCK, clock. Horn, HORN, horn. Corn, CORN, corn. Home, HOME, home. Form, FOAM, form. Song, SONG, song. Vote, VOTE, vote. Note, NOTE, note. Room, ROOM, room. Noon, NOON, noon. Root, ROOT, root. Match the words that sound same rhyming words. अब ये क्या बोल रहे हैं? हमें उस वाले मैच करना है वर्ड को जो सेम राइमिंग हो. सेम राइमिंग मतलब जो बोलने में एक जैसे हो. जैसे कि ए बोलने में एक जैसे कौन कौन से हो सकते हैं? चलो हम खुद से करते हैं. वोट, नोट. रूम, नून. है ना? और क्या हो सकते हैं? गुड, वुड. कॉक, लॉक. लॉक, रॉक. लॉक, क्लॉक. ओके. ये सब क्या है जो बोलने में सिमिलर है, बोलने में एक जैसे लगते हैं. सो स्टार्ट करते हैं. एक हमारे लिए किया भी हुआ है. पॉट, कॉट. लुक, नून, नो. लुक, नून नहीं होगा ये. लुक, बुक. एंड देन होगा हमारा होम, हो. सून, नून. ये देखो कितनी दूर है. सून, नून. नेक्स्ट वी हैव सून, नून. होम, फोम. होम, फोम. ओके. दिस इज दी मैचिंग. आप अच्छे से करना, मैम का थोड़ा सा गंदा हो गया. सो वी हैव डन विद वोवल ओ ऑल्सो. नेक्स्ट हम करेंगे यू. ठीक है? रिवाइज दिस चैप्टर. तब तक के लिए हैप्पी लर्निंग. विल मीट इन नेक्स्ट चैप्टर. बाय बाय किड्स.